हे गाइस, आप सबका स्वागत है हम जो फोर ब्लॉग पर। और अभी मैं सुबह सुबह निकल चुका हूँ। मौसम भी थोड़ा अच्छा है। जाम पता नहीं जाम होगा कि नहीं होगा। ये कुत्ते भाई साहब बैठ जा। चलो भगाते हैं भाई। सुबह सुबह निकल चुका हूँ ऑफिस के लिए भाई। मैं अपनी डॉगी को घुमा रहे फुल पावर। देखते हैं भाई जाम वाम मिलेंगे क्या नहीं। मेरे को तो लगता है जाम तो मिलेगा भाई। मौसम थोड़ा ठंडा ठंडा है आज। थोड़ा ठंडी थोड़ा ज़्यादा है। कल से थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है आज। कल ज़्यादा तो था नहीं, आज लग रहा ज़्यादा है। ये सीट भाई, ये भाई साहब यहाँ बम्पर है थोड़ा ना वो है यार। कल ना मैं ऑफिस से थोड़ा लेट ही निकला था। आज समथिंग 9-10 बजे करीब निकला था यार। कल थोड़ा ओवर टाइम था। ओवर टाइम का थोड़ा काम ज़्यादा था। कुछ ऐड कैंपेन बनाने थे तो वो सब बना के निकले। कल तो मैं टाइम से पहुंच गया था। अभी बत्ती हरी हो गई है, भगाना चाहिए क्या नहीं भाई। भागो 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 भागो। निकल जाएंगे भाई, निकल जाएंगे। थोड़ा निकलेंगे। बत्ती लाल हो गई है पूरी 1 घंटा। अबे यार इतनी लंबी रुकनी पड़ेगी यार। 1 मिनट। 4 जगह 5 2 1 हो गई भाई हरी बत्ती। चलो भाई ये मैडम बड़ी भाई दो बैग लटका हुआ है। ये बजरंग बली, ये देखो ये भाई फुब्बारे भाई एनी टाइम चलते ही रहते हैं। इनके फुब्बारे कोई बोल रहा भाई NDTV वाले आ रहे हैं भाई बीच में। NDTV वाले आ रहे हैं भाई, क्विक चला रहे हैं भाई कुछ। गले में यार थोड़ा दर्द हो रहा है यार। क्या ही बोल रहे यार, बोलने में तो कोई दिक्कत ना है। कल तो भाई मैं तो कल मेरे ना एक्सीडेंट होते होते बचा। कल क्या सीन हुआ, वो ओखला की तरफ स्ट्रीट लाल चौक है उस तरफ से, मतलब मैं टल लेके लेफ्ट में मुड़ रहा था। अबे भाई एक ऊबर वाले वैन गया कसम से भाई, सीधे गाड़ी बांटने ही वाला था भाई। उसमें चलो सही है, मैंने साइड में मोड़ दी। अबे यार फिर से आई लाल बत्ती, रोकना पड़ेगा। हो गई भाई हरी बत्ती। चलो क्या 3 बत्ती है, एक पीछे है एक आगे एक ये है। तीनों बच्चे में भाई जब कभी लक अच्छा हो तो भाई बत्ती हरी मिलती है, कब लक खराब हो तो भाई सारा लाल ही। तीनों के तीनों मिलता है लाल। अब जैसे थोड़ा लक अच्छा है ये वाले हरी मिली है। कभी कभी लक इतना खराब होता है भाई। इतना ठंडा भी है भाई, स्पीड में चला रहा हूँ मैं, छाती में हवा लग रहा है यार। मेरे को ऐसे गाड़ी भाई 50 के नीचे रखने के लिए बोला था भाई, मैंने 50 से नीचे रुका दिया। धीरे चला रहा है तो गाड़ी ऐसे तो बहुत तेल पी रहा है, इंजन की बैट बच जाएगी। गाड़ी तकड़ी वाली सर्विस मांग रहा है भाई, तकड़ी वाली। तो यहाँ थोड़ा रास्ता खराब है नीचे अंडरग्राउंड पे। कभी कभी तो ऐसे सीन होता है जैसे बरसात के मौसम में भाई इतने गंदा पानी जम जाता है यहाँ, बहुत गंदा वाला पानी। जब तक पंप नहीं चलाएंगे साला पंप भी इतना काम नहीं करता जितना इतना गंदा पानी जमता है यहाँ। तेरे बिना चलो भाई यहाँ पर थोड़ा सा रास्ता खराब है, आगे थोड़ा सा खराब आएगा तो हम थोड़ा सा इधर से जाएंगे बस। चलो लेट्स गो। गाड़ी में तेल नहीं है, शाम को भरा लेंगे यार। शाम को इधर से ही निकलेंगे आज। ये तो मैं एनी टाइम इधर से जाता हूँ।
घूम के यहाँ से हमें लेफ्ट मुड़ना है, लेफ्ट मुड़ जाऊँ। भाई अमरूद सही लग रहा है, अमरूद अमरूद खाना सही होता है शायद के लिए। बस पहुँचने वाला अब। भाई आप लोग को ना लाइव वीडियो यार लाइक कमेंट नहीं करते यार भाई, कमेंट भी कर दिया करो तो यार कुछ नहीं जाता, कर दिया करो भाई, कर दिया करो। बस टाइम से पहुंच गया कुछ पे, कल भी पहुंच गया था टाइम से भाई, आज भी ठीक टाइम से ही पहुंच गया। पार्किंग की जगह मिल जाए कहीं ना कहीं यार। भाई आप लोग वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना यार, वीडियो अच्छी लगी तो अच्छी तो लगती नहीं होगी भाई। चलो भाई, टाटा बाय बाय।